पैसों पर पड़ रहा है। तू जानता है मेरे पड़ोसी क्या कहते हैं, ये तेरा दामाद क्या कर रहा है, सुबह बाबूजी बन के जाता है, शाम को एज इट इज लौट आता है। क्या कहूँ उन्हें कि मेरा दामाद निकम्मा है। अरे मुझे अपनी इज्जत का ख्याल है और तुझे तो हमारी इज्जत का ख्याल है नहीं, कि तुझे तो रोटी दी भी रही है और मेरी बेटी को तूने बेवकूफ बना ही रखा है। बेटा ये कितना बेशर्म है, इसको शर्म आ ही नहीं रही। इतना कुछ सुनने के बाद भी चाबी इसने वापस नहीं की, अपने हाथ में लेकर खड़ा हुआ है। वाह नवाब। ये लीजिए आपकी गाड़ी की चाबी। अब मैं इस घर में दोबारा जब भी आऊँगा जब मुझे कोई नौकरी मिल जाएगी। नहीं चाहिए मुझे किसी का एहसान। आज एक बात तो ज़रूर समझ में आ गई, जब तक इंसान के पास पैसा होता है ना तब तक लोग उसकी इज्जत करते हैं। आज मेरे पास कुछ नहीं है तो मेरी बिल्कुल भी इज्जत नहीं है। चलता हूँ मैं। देखो बिटिया, रस्सी जल गई बल नहीं गया, जा रहा हूँ पापा जी जा। थोड़ा सा ऐसा किया जा रहा है।